रिश्ते में तो हम तुम्हारे बाप होते हैं, नाम है शहंशाह। हाँ जी, तो गाइज़ अस्सलाम वालेकुम। तो गाइज़ ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 11। इसमें गाइज़ वो कहता है डिटरमाइन द एफिशिएंसी ऑफ गिवन क्लास बी एम्पलीफायर, यानी दिए गए क्लास बी एम्पलीफायर से मुझे एफिशिएंसी निकाल के दो। तो इसमें गाइज़ R1 R2 R3 R4 ये सारे मेंशन हैं, तो हम इनके थ्रू भी इन्हें सॉल्व कर सकते हैं। वैसे तो जो आपका सोल्यूशन है उसमें उसने इन चीज़ों को कंसिडर नहीं किया, लेकिन हम इनको कंसिडर करके ही हल करेंगे ताकि हम डायरेक्ट आंसर निकालें, मतलब करेक्ट आंसर, ज़्यादा एक्यूरेट आंसर। ठीक है, तो जी ये हमारे पास है Q1, ये है Q2। तो आपको सबसे पहले पता है कि हमें दो चीज़ें चाहिए क्या निकालने के लिए जी। हमें सप्लाइड पावर निकालने के लिए, इफ़िशियंसी के लिए दो चीज़ें चाहिए, सप्लाइड पावर और लोड पावर। और उसके बाद सप्लाइड पावर निकालने के लिए भी हमें दो चीज़ें चाहिए, एक VCC और एक ICC। VCC गिवन है, जबकि ICC हमें मालूम करनी होगी। अब आपको पता है ICC दो पार्ट चूज़ करती है, यहाँ पे आके दो हिस्सों में डिवाइड होती है। एक यहाँ पे जाती है जिसका नाम होता है IC1, और एक आगे चली जाती है जिसका नाम होता है I1। तो I1 ICC फिर अकॉर्डिंग टू KCL हमारे पास किसके बराबर होगी, ICC IC1 प्लस I1। तो आप इन दोनों को मालूम कर लें। तो IC1 और I1 हम मालूम करेंगे। I1 बहुत ईजी है फाइंड आउट करनी, तो मैं निकाल लेता हूँ। देखें I1 के लिए फार्मूला लगेगा, देखें वोल्टेजेस माइनस दिस वोल्टेजेस और बटे में सारे रेजिस्टेंसेस। उसकी वजह ये होती है क्योंकि कैपेसिटर DC को कभी आगे नहीं जाने देता, ये कैपेसिटर है, लिहाजा इसमें से DC नहीं गुजर पाएगी। अब यहाँ पर देखें क्या बनता है, ये आ जाएगा VCC। अब यहाँ पे 0 वोल्ट है तो VCC माइनस 0 और बटे में जितनी रास्ते में रेजिस्टेंस आ रही है, ये सारे सीरीज़ में कहला रहे हैं क्योंकि क्या है जी, इनके क्या लें कि AC, ये यहाँ पे AC होने की वजह से यानी DC को ब्लॉक करने की वजह से ये सारी करंट सीरीज़ की तरह इन सब में से गुजर गई है, डिवाइड नहीं हुई रास्ते में। तो VCC हमारे पास 15 है, ठीक है, 15 और बटे में इन सब का सम होगा तो 1 + 1 2 हो जाएगा। और ये हमारे पास अगर इसे 1000 पे डिवाइड किया जाए तो ये कितना बनता है, 0.17। तो ये आ जाएगा 2.17 किलो ओहम। ठीक हो गया। अब यहाँ से आप I1 की वैल्यू निकाल सकते हैं। इसको गाइस वैसे तो इग्नोर किया जाता है, पता है क्यों इसको इग्नोर कर दिया गया I1 को? उसकी वजह यह है क्योंकि ये बहुत ही कम करंट होती है जिसके कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन एक अच्छा इंजीनियर वही है जो करेक्ट आंसर निकाल के देखें 6.9 आई है, तो जी ये आ गई हमारी 6.9 मिली एम्पेयर। अब हम IC1 निकाल लेते हैं। IC1 उसके लिए फार्मूला मैंने आपको समझाया था थीसिस में, वो बराबर होता है VCC/2 पाई RL। उसकी वजह ये होती है क्योंकि VCC/2 तो वो वोल्टेज होंगे क्योंकि एट अ टाइम एक ही ट्रांजिस्टर बायस कर रहा होता है, दूसरा ऑफ होता है, तो वो VCC/2 कवर कर लेता है, यानी VCC हाफ VCC का हिस्सा कर लेता है कवर। और दूसरी जानिब क्या होता है जी कि पाई इस वजह से आता है क्योंकि हमें फेस शिफ्ट को ख़त्म करना होता है। फेस शिफ्ट 180 डिग्री का आया होता है, उसको पॉजिटिव बनाने के लिए हमें पाई से डिवाइड करना पड़ता है। तो लिहाजा VCC की वैल्यू जो कि 15 है, बटे में आ गया 2 पाई और RL की वैल्यू 10। तो इसे सॉल्व कर लें, कितना आता है आपके पास? तो ये बटे में 20 बन रहा है, साथ में 15 डिवाइडेड बाई 20 मल्टीप्लाई बाय 3.14 होता है वैल्यू इसकी, तो 17 आ गया 14। तो ये गाइस आ रही है मेरे पास 0.24 कह लें, 24 अम्पेयर में आई है। तो देखें गाइस, अब मैं आपको वजह जो बता रहा था, अब इसके ये अम्पेयर में आई है, ठीक है। इसके मुकाबले में I1 का तो कोई नामो निशान नहीं बनता, ये तो मिली में जा रही है, ठीक है। इस वजह से इसको इग्नोर किया जाता है, लेकिन हम करेक्ट आंसर की कह लें बेचैनी में है, तो लिहाजा हमें करना पड़ा। तो इसे अगर मिली के साथ ज़रब देंगे तो ये कितना बन जाएगी, मतलब मिली मतलब कि 10⁻³ से मल्टीप्लाई देके देखिएगा 6.9 को, तो वो आपके पास आ जाएगी 0.069। तो अब इसको दोनों को जमा कर लें, कितना आंसर आता है, जमा 0.069। तो ये गाइस आंसर आता है 0.31 अम्पेयर। अब इसमें वैल्यू पुट कर दें, VCC की वैल्यू थी 15 और साथ में ICC की वैल्यू 0.31। तो फाइंड आउट कर लें, मल्टीप्लाई बाय जी 15, तो ये गाइस आ जाती है PS 4.62 वाट।
अब पी एस मालूम हो चुकी है, अब हम मालूम करेंगे लोड पावर को। तो लोड पावर का फार्मूला आप सबको याद होगा, वो था गाइस हमारे पास पी पी का स्केयर ओवर 8RL इन द केस जब आपके पास VL पीक टू पीक ना दी गई हो, ठीक है। तो PP का स्केयर मतलब क्या होता है गाइस, VCC का स्केयर ओवर 8RL। उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि हमने क्लास ए एम्पलीफायर में ये चीज़ पढ़ी थी कि जो पीक टू पीक होते हैं वो बराबर होते हैं 2VCEQ के। तो VCEQ यानी Q पॉइंट यानी एक ट्रांजिस्टर का हमने वोल्टेजेस इसमें पुट करना है जितने वो कवर कर रहा है। तो आपको पता है एक ट्रांजिस्टर कितने कवर कर रहा है, VCC/2 यानी 2 है तो दोनों ने हाफ हाफ लेना है। तो VCC/2 अगर यहाँ पे पुट किया जाए तो 2 से कैंसिल हो जाएगा, सिर्फ VCC रह जाएगा, यानी P ये जो कंप्लायंस है इसकी वैल्यू है VCC। यहाँ पे पुट कर दिया मैंने। आप देखें 15 का स्केयर आ जाएगा ऊपर और बटे में आ जाएगा 8 × 10। तो यहाँ से आपको लोड पावर मिल जाएगी, देखते हैं कितनी मिलती है जी। 225 होता है 15 का स्केयर, तो बटे में आ गया 80। तो आंसर गाइस मुझे देता है 2.81 वाट। ठीक हो गया, ये दोनों आ गए। अब इफ़िशियंसी हमारा मेन मकसद था यहाँ पे निकालना। इफ़िशियंसी का फार्मूला होता है इफ़िशियंसी % विच इज़ इक्वल टू P लोड डिवाइडेड बाय PS मल्टीप्लाई बाय 100%। तो PL हमारे पास कितनी है जी, PL हमारे पास है 2.81। इसको डिवाइड करवाएंगे 4.62 से यानी सप्लाइड से, मल्टीप्लाई बाय 100% करेंगे। अब देखते हैं कितना आंसर देती है ये, डिवाइडेड बाय 4.62। तो गाइस आंसर आ रहा है हमारे पास 61% कह लें, ठीक है 61% आ रहा है। तो देखें कितना फ़र्क आ गया जब हमने I1 को कंसीडर किया। तो मेन ये इफ़िशियंसी बनती है, अदरवाइज़ आप उसे इग्नोर करके भी लिख सकते हैं, लेकिन ये मेन उसका आंसर बनता है इस क्वेश्चन का। तो इस तरह से गाइस ये क्वेश्चन हल होता है। इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम।